नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मैं हूं आदेशपुरी। बीएसएससी इंटर स्तरीय का टाइपिंग का डेट आयोग के द्वारा दे दिया गया है। आपको बता दें कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने पत्र जारी किया है और रोल नंबर वाइज जो है वो बता दिया है कि आपका टाइपिंग टेस्ट 13 जुलाई से 17 जुलाई के बीच में लिया जाएगा। हमने आपको पहले ही बता रखा था, कुछ दिन पहले ही वीडियो आपको कहा था कि 10 तारीख के बाद होगा, और ये भी उस समय बताया था कि 13 जुलाई से शुरू हो सकता है और 13 जुलाई से 17 जुलाई के बीच में टाइपिंग टेस्ट को ऑर्गेनाइज किया जाएगा। आपको हम बता दें, जो पत्र जारी किया गया है उस पत्र के में क्या लिखा हुआ है, दिया हुआ है कि विज्ञापन संख्या 06060-114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा टंकन जांच परीक्षा 13 जुलाई से 17 जुलाई तक आयोजित की जाएगी। टंकन जांच परीक्षा के संबंधित विस्तृत कार्यक्रम आयोग की वेबसाइट www.bssc.bis.nic.in पर प्रदर्शित कर दिया जाएगा। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अपने साथ मुख्य परीक्षा हेतु निर्गत प्रवेश पत्र एवं एक फोटो युक्त पहचान पत्र जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस आदि मूल में ओरिजिनल में लेकर निर्धारित तिथि, समय, स्थान पर टंकन जांच परीक्षा हेतु उपस्थित होना सुनिश्चित करें। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट पर का सतत अवलोकन करते रहें। नोट में दिया हुआ है कि अभ्यर्थियों को परीक्षा हेतु निर्धारित समय से 1.5 घंटा पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना अनिवार्य है। परीक्षा प्रारंभ होने के आधा घंटा पूर्व परीक्षा केंद्र का गेट बंद कर दिया जाएगा एवं इसके बाद किसी भी परिस्थिति में अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं रहेगी। तो आपको बता दें कि ION डिजिटल जोन ID Z1 पाटलिपुत्रा में ये होगा। आपको एड्रेस भी दिया है PNM मॉल के पास, और यहीं पर आपका टाइपिंग का ऑर्गेनाइज किया गया है। लंबा चौड़ा दिया गया है, इसमें सारे कैंडिडेट वाइज, डेट वाइज सब कुछ बता दिया गया है रोल नंबर के हिसाब से कि आपका परीक्षा किस तारीख को कितने बजे से होने वाला है। तो आपको हम बता दें कि अब इंटर स्तरीय जो एग्ज़ाम था प्रथम, ये अंतिम फेज में पहुंच गया है। 13 जुलाई से 17 जुलाई तक आपका परीक्षा होने वाला है और मेंस का एडमिट कार्ड जो है वो अपने साथ रखना है, और इसके साथ ही साथ आपको कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सब लेकर जाना है और एग्जामिनेशन सेंटर पर 1.5 घंटे पहले पहुंचना है, और एग्ज़ाम शुरू होने से आधा घंटा पहले गेट बंद कर दिया जाएगा। किसी भी परिस्थिति में उसके बाद आपको अलाउ नहीं किया जाएगा टाइपिंग में बैठने देने के लिए। तो आपको बताएं कि 2014 से ये परीक्षा चल रहा था और हमने लगातार इसके लिए आवाज़ उठाई, और हमने आपको पहले ही बताया था कि 13 जुलाई से, इससे पहले जो वीडियो किया था कि 13 जुलाई से आपका टाइपिंग हो सकता है, और वही हुआ। 13 जुलाई से ही टाइपिंग की शुरुआत हो रही है। 13 जुलाई से 17 जुलाई तक, यानी कि 4 दिनों तक, 5 दिनों तक आपका टाइपिंग चलेगा और अंतिम फेज है। तो जो भी छात्र हैं वो लग जाएं अपने टाइपिंग के प्रैक्टिस में, और ये कोशिश करें कि आप किसी भी हालत में टाइपिंग से बाहर ना हो। तो बहुत जल्द जो है फाइनल हो जाएगा। अब हम आशा कर सकते हैं कि जुलाई लास्ट तक प्रथम इंटर स्तरीय का वारा न्यारा हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा फाइनल। जो सिलेक्ट होंगे उनको जो है रिजल्ट आ जाएगा। तो हमारी शुभकामनाएं हैं छात्रों के साथ, आप तैयार हो जाएं। आपकी परीक्षा 13 से 17 जुलाई तक आपका जो है नोटिस आ चुका है, आप उसके लिए तैयारी रहें। बहुत बहुत ऑल द बेस्ट आप लोगों को, और बहुत बहुत धन्यवाद।